गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट मु सोनाली स्वागत करुँच मो चैनल बायोलॉजी सोनाली रे। तो आज आम देखा आर्कियोप्टेरिक्स ए कनेक्टिव लिंक ओरिजिन ऑफ बर्ड्स है। तो बेसिकली यहाँ आम देखा जोटा हूँ आमर B.Sc थर्ड सेमिस्टर छुआ मानी जो मैंने कि कोर पेपर 5 दौरान जोटा हूँ आमर डायवर्सिटी ऑफ कोडेट्स। तो तुम्हें कोर पेपर 5 बा 6 बा 7 जहाँ भी तुम पढ़ा अच्छी तार मु लिंक तुमको डिस्क्रिप्शन में देदेवी सेठू जाकि तुम्हें डिटेल नोट्स पाइज। तो आशा रखुच्छी तुमको वीडियो पसंद आसो। क्लास स्टार्ट करबा पूर्व समस्त अनुरोध अच्छी मो चैनल को सब्सक्राइब कर और वीडियो पसंद थे लाइक और शेयर कर। तो देखा आम आर्कियोप्टेरिक्स कौन जहाँ आम आगु +2 रे गोटे स्टेटमेंट आम इवोल्यूशन में पढ़ी आसीचे जे बार्ड्स आउ रेप्टाइल मझिरे इन बिटवीन बार्ड्स आउ रेप्टाइल ताको कनेक्टिव लिंक किए करे आर्कियोप्टेरिक्स ता विषय आम पढ़ीचे एवं तुम सार मैडम मैंने तुमको +2 रे बुझे कहीं आर्कियोप्टेरिक्स को आम कनेक्टिव लिंक बिटवीन बार्ड्स सॉरी रेप्टाइल्स एंड एव बा बार्ड्स बोली कही था है। परीक्षा भी बहुत टाइम रे क्वेश्चन आसे प्रीवियस ईयर एग्जाम रे भी एटा रिपीट होता क्वेश्चन जो मैंने +2 रे पढ़ी थे से थे रिपीट हो क्वेश्चन है। तो देख आउ +3 रे भी बहुत टाइम रे एटा क्वेश्चन भी आसे। द एंड ऑफ द मेसोजोइक एरा इज रिगार्डेड एज द फॉल ऑफ रेप्टाइल्स एंड राइज ऑफ बर्ड्स। ता माने कोन ए जगह रेप्टाइल्स रो ऑलरेडी फॉलिंग स्टार्ट होला अर्थात डाउनस्ट्रीम देखा गला कार रेप्टाइल्स रो किंतु सेही समय रे बढ़ी चलिला किए बर्ड्स है को समय रे एंड ऑफ द मेसोजोइक एरा। इट बिकम्स द इंटरेस्टिंग फैक्ट टू नो दैट हाउ कोल्ड ब्लडेड टेरेस्ट्रियल रेप्टाइल गेव राइज टू वार्म ब्लडेड एर्बोराल बर्ड्स। ता माने कोन टेरेस्ट्रियल रेप्टाइल स्थल भाग थिबा रेप्टाइल्स जे कि कोल्ड ब्लडेड थिले किंतु एबोरियल माने कोन जो माने उड़ीबा शक्ति जो मान थाए है बर्ड्स रे कन्वर्ट हेले केमिति वार्म ब्लडेड एबोरियल बर्ड्स रे केमिति कन्वर्ट हेले एटा बहुत इंटरेस्टिंग फैक्टर है ता विषय में जानिबार अछि। इट वाज फाउंड दैट बर्ड्स इवॉल्व फ्रॉम द आर्कोसोरियन रेप्टाइल्स। ता माने आमे कहि परिबा जे बर्ड्सटा रेप्टाइल आसीची को प्रकार रेप्टाइल आसी आर्कोसोरियन रेप्टाइल्स आसीची। ए क्लोज रिलेशनशिप बिटवीन बर्ड्स एंड डायनासोर was first proposed in 19th century है after the discovery of primitive bird Archaeopteryx in Japan जर्मनी रे आर्कियोप्टेरिक्स प्रथम जो डिस्कवर है से जनागला जे 19th सेंचुरी रे जे तुमर बार्ड्स एक्चुअली डायनासोर फास्ट आसीची बोली बा तांकर किसी रिलेशनशिप अच्छी बोली कि है। तो Archaeopteryx is a genus of bird-like dinosaur that is transitional between non-avian feathers dinosaur and modern bird। तेणु आम कहीपर जे कि डायनासोर जी अच्छी नॉन आभियान डायनासोर में से नॉन आभियान से आभियान नाला बार्ड्स नाला एवं मॉडर्न बर्ड भितर से ट्रांजिशनल पीरियड बा कन्वर्सन है। द नेम डिराइव फ्रॉम द एंशिएंट ग्रीक आर्केओस ता माने होची कोन एंशिएंट ता माने एंशिएंट एंड टेरिक्स माने होची मीनिंग फीदर हैला और विंग्स हैला ता माने कहि परबा एंशिएंट विंग्स बा एमानकर को प्रकार विंग आसिला। बिटवीन द लेट 19th century and the early 21st century Archaeopteryx had been generally accepted by paleontologists आज ए ओल्डेस्ट नोन बर्ड ता माने कोन पैलेंटोलॉजिस्ट माने ताको गोटे ओल्डेस्ट नोन बर्ड हिसाब रे ग्रहण करथिले। मोर ओवर फॉसिल्स ऑफ मोर देन 20 स्पीशीज ऑफ डायनासोर हैव बीन कलेक्टेड विथ प्रिजर्व फीदर हैला। तो से माने पाखापाखि 20 रु अधिक स्पीशीज को कलेक्ट करथिले प्रिजर्व करबा पई हैला। तब देखो आर्कियोप्टेरिक्स लिव्स इन द लेटर जुरासिक अराउंड 150 million years ago in what it now southern Germany। बेसिकली southern Germany रे 150 million years ago आर्कियोप्टेरिक्स रे देखा जाए जोटा लेट जुरासिक पीरियड है। द लार्जेस्ट स्पीशीज ऑफ आर्कियोप्टेरिक्स कुड ग्रो टू अबाउट 1.5 मीटर 0.5 मीटर जो 1 feet 8 inch in the length है। Despite their small size
जोटा हूँ ब्रॉड विंग एंड कौन आउ कौन देखा जाए इनफर्ड एबिलिटी टू फ्लाई और ग्लाइड Archaeopteryx had more common with other small Mesozoic dinosaur than with the modern bird. ये उड़ी पारे तार साइज छोट से उड़ी पारे है हेले मध्य ताकू आमे मॉडर्न बार्ड ठारो अधिक ताकू आमे मेजोजोइक जोटा आम डायनासोर अच्छी ता भितर बेसी आमे कैटेगोराइज करबा पई पसंद करू कहीं तार कारण थिबो These features of Archaeopteryx a clear indicate for a transitional fossil between the non-avian dinosaur and birds. है तेणु देख Thus, Archaeopteryx play an important role in the study of origin of bird. तेणु आमे ताको कहि परबा आमे Archaeopteryx टा हमको बहुत important रोल प्ले करे कहीं आमे बार्ड्स रो उत्पत्ति विषय जानिबा पई ओरिजिन ऑफ बार्ड्स विषय जानिबा पई तेणु तमे कहि परिबो जदि परीक्षा रे पड़िबो Archaeopteryx ए कनेक्टिव लिंक ताहले मध्ये लिखिबो जदि ओरिजिन ऑफ बार्ड्स पड़ला ताहले मध्ये एकु ही तबे लिखिबो हला इट वाज नेम फ्रॉम द सिंगल फीदर इन 1861 है that same year the first complete specimen of Archaeopteryx was announced है over the year 10 more fossil of Archaeopteryx have surfaced तमें देखो से वर्ष आहरी 10टा मध्य Archaeopteryx रो फसिल मिलिथिला despite variation among the fossil experts regard all the remain as belong to single species है से भितर किसी वेरिएशन थिले मध्य ताकू पैलेंटोलॉजिस्ट माने कहिथिले जे समस्त एक सिंगल स्पेसीस रु आसीचंती ऑल द दिस इज स्टिल डिबेट एबे मध्य ताकू तार ऊपर डिबेट बा ता ऊपर जुक्ति चलीची हैला द टाइप ऑफ स्पेसिमेन ऑफ Archaeopteryx वाज डिस्कवर जस्ट 2 years आफ्टर चार्ल्स डार्विन्स पब्लिकेशन ऑन द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज ता माने कोन देखाओ के ओरिजिन ऑफ स्पेसीज रो 2 वर्ष पर जस्ट 2 वर्ष पर एमान को स्पेसिमेन मिलला कार Archaeopteryx रो हैला तो देख Archaeopteryx seemed to confirm Darwin's theory and has since become a key piece of evidence for the origin of bird ता माने देख डार्विन रो जस्ट ओरिजिन ऑफ स्पेसीज रिलीज हैला तुम जानि छ डार्विन रो जो तो ओरिजिन ऑफ स्पेसीज बुक ता कहार ऊपर आधारित तार 2 वर्ष पर Archaeopteryx मिलला ता माने आमे कहि परिबा जी आमको की पॉइंट देला बा आम पई मेजर रोल प्ले कला डार्विन को तथ्यटा है ना ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स कोन द बर्ड्स लाइक रेप्टाइल एंड रेप्टाइल लाइक बर्ड्स existed more than 100 million years ago. In fact, the origin of bird refers to the initial stage in the evolution of bird. है the relationship between birds and reptile is clearly marked in their anatomy हो आमे केमिति दुई जन को भीतर जो रिलेशनशिप अछि हैला ताको आमे केमिति दसेबा चाहे सेटा होची तमरो एनाटॉमिकल रीजन हो बा एम्ब्रियोलॉजिकल हो बा पैलेंटोलॉजिकल हो ताको आमे बर्ड्स और रेप्टाइल को आमे ताकर भीतर किसी रिलेशनशिप अछि आमे देखि परिबा बट द डिफरेंसेस बिटवीन प्रेजेंट डे रेप्टाइल एंड बर्ड शोज ग्रेट डिफरेंसेस किंतु वर्तमान जदि आमे कहबा रेप्टाइल और बर्ड्स भीतर डिफरेंसेस अछि तले तमे निजे भी जानिछो बहुत मात्रा डिफरेंसेस देखा जाए बर्ड्स आर मेनी यूनिक स्केलेटल फीचर विथ डायनासोर हैला The bird has been called glorified reptile हैला but it will be more specific if we designate the birds as glorified Archosaurian ताको आमे कहि परबा Archosaurian glorified Archosaurian कहले बेसी भलो हबो glorified reptiles बदला रे up to Triassic times the vertebrates were not able to fly हैला vertebrates माने उड़ीबा को पाउ नथले केबे Triassic period पर्यंत since their body structure and anatomy did not permit तेणु आम ये कही परिबा जेहेतु से माने उड़ी पारंती नहीं से मान को बॉडी स्ट्रक्चर बा एनाटॉमी केबे भी हमको परमिट करे नहीं जे माने गुटे रेप्टाइल्स अंडर तुम बर्ड्स अंडर जीवे कि कोन हैला तो मेन ऑब्स्ट्रैकल वे कौन कौन मेन ऑब्स्ट्रैकल थिले देखो ग्रेविटेशनल पुल वाज द सीरियस प्रॉब्लम फॉर फ्लाइंग ता माने कोन से माने उड़ीबा को चाहले मंद तांको ग्रेविटेशनल पुल बा तमे जानिछो जोटा तांको तांकर जो ग्रेविटेशनल जो पुल अछि ताको से माने उड़ीबा पई दउ नथिले नो विंग्स लैक
of backbone to support the flight motion. तामने कौन से ना विंग्स थिला ना तांकर बैकबोन थिला जी कि तांको सपोर्ट करे उड़ीबा पई फ्लाइट मोशंस पई जोटा सपोर्ट करे बैकबोन सेटा मध्ये नथिला. द लिम्स आरंट अडाप्टेड फॉर लैंडिंग तामने तांकर गोड़ मध्ये एमिति नथिला तांको लैंड उड़ीबे तो से लैंडिंग पई जो प्रकार तांको गोड़र स्ट्रक्चर दरकार सेटा मध्ये नथिला. लैक ऑफ हाई रेट ऑफ बॉडी मेटाबॉलिज्म कहीं हाई रेट ऑफ बॉडी मेटाबॉलिज्म एटी दरकार तुम निजे जानिछ जहाँ भी पार्ट्स खाए ताको शीघ्र शीघ्र मेटाबोलाइट हेले मत ताको एनर्जी मिलिबो जेते पार्ट्स को एनर्जी मिलिबो सेतकी से उड़ीबा पई शक्ति पाए. तेणु आम ये कहीपर जे मेटाबोल हाई रेट ऑफ मेटाबॉलिज्मटा बहुत इंपोर्टेंट गोटे उड़ीबा पई है गोटे बार्ड्स को उड़ीबा पई ताको एनर्जी दरकार किंतु एमान को सही प्रकार किछि नथिला. All later these requirements were supplemented with the Archaeopteryx ancestor of the bird to enable them to flight mode of adaptation. बर्तमान आम देखा फॉसिल एविडेंस फॉर बार्ड्स ओरिजिन है तो कौ प्रकार हमको एविडेंस मिली देख तो द फॉसिल एविडेंस शोज फ्रॉम व्हिच स्टॉक ऑफ रेप्टाइल्स द बार्ड्स हैव एवॉल्व्ड वेरियस टाइप ऑफ फॉसिल वेर फाउंड for various time which help us the trace of the ancestry of birds है. The close resemblance between birds and reptile were shown by two Archaeopteryx which are known to be earliest bird. The fossil were two related genera गोटे होचे Archaeopteryx गोटे हला Archaeopteryx गोटे हला तो Archaeopteryx कौन ता विषय में जानिबा देखो तो देख इट इज द ओल्डेस्ट नोन फॉसिल बार्ड है मन कि आर्कियोप्टेरिक्स होची ओल्डेस्ट नोन फॉसिल बार्ड है. इट नेम आज आर्कियोप्टेरिक्स लिथोग्राफिका मन रखी तो आर्कियोप्टेरिक्स लिथोग्राफिका. द इट डेटेड बैक 148 मिलियन इयर्स एगो तामने कौन ताको जो आम भल कि देखिले केते वर्ष पुराना जना पड़ा जे 148 मिलियन वर्ष पुराना है. इट कुड रीच अप टू 500 मिलीमीटर है 20 इंच इन बॉडी लेंथ है विथ ए एस्टिमेटेड मास ऑफ 0.8 to 1 किलोग्राम है. तो एतिकी पर्यंत वेट जनागला है पाखपाखि केजीए पर्यंत वेट अच्छे जना पड़ा आ 500 मिलीमीटर पर्यंत एमानकर लेंथ अच्छे जना पड़ा. दीज बर्ड्स वेर स्टडीड फ्रॉम टू प्रिफरेबली प्रिजर्व स्पेसिमेन फाउंड इन बाभारिया जो तुम जर्मनी रे देखा जाए है. इट वाज डिस्कवर बाय जोहान आंड्रियास वांगर है वागनर है 1861 से डिस्कवर करते तो ये नाटा बहुत इंपोर्टेंट मन रखी तो जोहान आंड्रियास वागनर 1861 से डिस्कवर करते जहाँकि दुईटा स्पेसिमेन अच्छी जी कि बाभारिया जर्मनी रे अच्छी. It was first described in 1861 by German paleontologist Hermann von Meyer है. आओ देखो in 1877 the second specimen was found about 100 miles away from the same location. देखो प्रथम देखो तमर जर्मन पैलियोंटोलॉजिस्ट जे थिले हर्मान भन मेयर से तो ताको फास्ट डिस्क्राइब करले 1861 रे आ तापर 1877 रे सेकेंड स्पेसिमेन मध्य मिलिला जोटा कोन फास्ट स्पेसिमेन जो जगह मिलितला फास्ट फसिलटा जोटी मिलितला ताटो 100 माइल्स दूर रे आ गोटे सेकेंड स्पेसिस मिला. इट वाज नेम एज आर्कियोनिस ताको ना कोन देला आर्कियोनिस ड्यू टू इम्प्रेशन ऑफ द फीदर. इम्प्रेशन कोन तुम जानिच जे इम्प्रेशन माने होची फीदर जेतबेले गोटे माटी उपरे तुम गोटे पत्र को केतबेले चापी देइछ चापी देकी पत्रटा को उठे देले से पत्रर साइज रे एई प्रकार हो जाए इंदी हेकिना माटी ताको इम्प्रेशन बोली कह जाए बा फुटप्रिंट जोटा को आमे कहूछु हला. इम्प्रेशन ऑफ द फीदर दे वेर कंसीडर आज बर्ड अदरवाइज दे कुड हैव बीन टेकन फॉर सम बाइपेडाल रेप्टाइल्स से भाभी माने होची बाइपेडाल रेप्टाइल है दीटा गोड़ वाला माने रेप्टाइल बोली भाभी किंतु तांकर जो एठी देखो एठी टिके तांकर फीदर टाइप रो स्ट्रक्चर तुम देखा पाउछ है डायग्राम रे देखो एठी टिके फीदर टाइप रो स्ट्रक्चर एटा को इम्प्रेशन ऑफ फीदर बोली कह जाए है
गोटे माटी देखुच बा पथर देखुच एमती बार्ड्सर एमती फीद टाइप दिशुची है। तो ये एमाने ताको बार्ड्स बोली कनसीडर कले नहले ताको माने रेप्टाइल बोली भी भाभी थिले। तेणु जदि तार स्ट्रक्चर को देखिबा आमे बेसिकली देखो आर्कियोप्टेरिक्स वाज रफली द साइज ऑफ ए क्रो ता माने गोटे क्रो रो साइज जेतिकी गोटे आर्कियोप्टेरिक्स रो भी साइज सेतिकी with broad wing that were around at the end and long tail compared to its body length ता माने आमे कहि परिबा गोटे क्रो बा गोटे काउर शेप रो जेमिति आर्कियोप्टेरिक्स रो मध्ये शेपटा सेमिति थिला। डेस्पाइट तांकर कौन देखागला तांकर ब्रॉड विंग्स देखागला एवं लंबा लांज थिला तांकर हैला। इट पोजेसेस द आर्कियोसोरियन टाइप ऑफ स्कल हैला। दिस प्रिमिटिव बर्ड इज कंसीडर्ड टू बी कनेक्टिव लिंक बिटवीन रेप्टाइल एंड बर्ड as it is possesses both reptilian as well as रेभियन कैरेक्टर। तेणु आम कहीपर जे से जानले जे आर्कियोप्टेरिक्सटा कौन बेसिकाली होची तार जो स्कल देखिले सेटा भी आर्कियोसोरियन टाइप स्कल थिला आउ मध्य देखिले से माने रेप्टाइल और बर्ड मध्य तार किछि रिलेशन अछि। तो कौन कौन पाई कहीं ना से माने देखिले रेप्टिलियन कैरेक्टर भी रखी एभियन कैरेक्टर भी से रखी। तेणु आज आम रेप्टिलियन को कैरेक्टर थिला ताकू आम देखिबा। तो प्रथमे देखो से देखिले आर्कियोसोरियन टाइप ऑफ स्केल जोटा जे रेप्टिलियन स्केल भी सेमती अछि लॉन्ग नेक कॉम्पैक्ट बॉडी बैलेंस बाय पेयर ऑफ स्ट्रॉन्ग हाइंड लिम्ब एंड लॉन्ग टेल। तो एटा रहिला। सेकंड होची देखिले फोर लिम्स एनलार्ज एंड रेप्टिलियन टाइप स्कल हार्ड टू पोस्टेरियल टेम्पोरल ओपनिंग ता माने ताको स्कल ले दीटा टेम्पोरल ओपनिंग अछि पोस्टेरियल टेम्पोरल ओपनिंग अछि which is the characteristic of archaeosaurian ता माने आर्कियोसोरियन रो भी सेम कैरेक्टर। तापर जो देखिले से माने कोन देखिले द जॉ बोन आर हेवियर देन दोज ऑफ मॉडर्न बर्ड आउ देखिले स्ट्रॉन्ग जॉ आर प्रोवाइडेड विथ होमोडोन पेग लाइक टीथ large in socket there are 26 teeth in the upper jaw and 6 in the lower jaw है। तापर एतकीटा से माने टीथ देखिले ऊपर 26 आ तळे 6टा दंत। तो नेक वाज लॉन्ग एंड फ्लेक्सिबल है आ बीक वाज कंपैरेटिवली शॉर्ट एंड कॉम्पैक्ट है। तापर देखिले से माने स्टर्नम सॉरी जो तांको सैक्रम को देखिले इंक्लूड 6 वर्टिब्रे as seen in the some dinosaur जोटा कि डायनासोर मान को भी सैक्रम रे पाखापाखि 6टा वर्टिब्रा देखा जाए सैक्रम आ 6टा वर्टिब्रा तांकर भी देखा जाए वर्टिब्रल कॉलम। तो एमान को मध्य भी सेम देखा गला। देखो तापर सेंट्रम जो देखिबा आम्फिसिलस है। आम्फिसिलस माने कोन आम्फिसिलस माने होची तमरा बाइकॉनकेव टाइप रो आज स्पेनोडन भी बाइकॉनकेव थिला। The ribs are slender and कौन cartilaginous. In addition to the cervical and thoracic rib, there are no number of abdominal rib running across the ventral surface and abdomen है as seen in the crocodile और sphenodon। तो sphenodon और crocodile मध्य से सेम देखा जाए है। तापर देखो आउ कौन देखिले sternum is flat without keel indicate that muscle for flight were lacking। तो देखो bone of the forelimb कौन forearm टा कौन strong अच्छी आउ long अच्छी and it is open it is of reptilian type रो देखा गला। तापर जो ताको hand को देखिबा hand bear 3 digit or finger having 2 3 4 phalanges आउ कौन देखा जागला एंडिंग इन ए स्ट्रॉन्ग हुक क्लो है क्लोजटा जोटा हुक टाइप थिला देखा गला। टेल इज लिजर्ड लाइक है मेड अप ऑफ 21 to 23 फ्री कोडाल वर्टिब्रा विदाउट टर्मिनल पाइगोस्टाइल है। तापर फीचर विथ आर्कियोप्टेरिक्स शेयर विथ अदर डायनासोर ऑफ द सेम टाइम से समय जो डायनासोर मान को जो फीचर थिला आर्कियोप्टेरिक्स रो सेही फीचर देखा गला। बोन वेयर स्टोन देखा गला आउ नॉट न्यूमेटिक है। तापर स्केल आर प्रेजेंट ऑन द बॉडी एंड लिम्ब कार्पेल आउ मेटाकार्पल आर फ्री नो फ्यूज है कार्पो मेटाकार्पस तांकर पाखरे कौन सब फ्यूजन देखा गला नहीं।
तापर जो देखो पेलाजिक पेल्विक गार्डल शोज एन कौन एलोंगेटेड इलियम एंड ए बैकवर्डली डायरेक्टेड प्यूबिस व्हिच आर सेपरेटेड। आ ब्रेन जो देखा गला ब्रेन होची वाज सिंपल विथ सिलिंड्रिकल सेरेब्रल हेमिस्फीयर एंड अनएक्सपांडेड सेरेबेलम। तो एगुड़ा है तार रेप्टिलियन फीचर्स देखा पाइले है। तापरे आमे देखिबा नेक्स्ट क्लास रे एवियन फीचर देखिबा आ ता सहित सिग्निफिकेंस विषय में देखिबा। आज थैंक यू।